अच्छा, सब वन ऑफ दोज ना, वो मायूसी के दिन होते हैं ना, वो सब वैसा वाला। तो उस वक्त ऐसे एक शेर और दो लाइनें लिखी थी कि अपने आप के भी पीछे खड़ा हूं मैं, अपने आप के भी पीछे खड़ा हूं मैं, जिंदगी कितना धीरे चला हूं मैं। बहुत बहुत। कि अपने आप के भी पीछे खड़ा हूं मैं, जिंदगी कितना धीरे चला हूं मैं। और मुझे जगाने जो और भी हसीन होके आते थे, मुझे जगाने जो और भी हसीन होके आते थे, उन ख्वाबों को सच समझकर सोया रहा हूं मैं। जिंदगी कितना धीरे चला हूं मैं।